दोस्तों फाइनली पोको M2 Pro के लिए MIUI 12.5 3.0 का अपडेट पब्लिकली अवेलेबल हो गया है, मतलब ऑल यूजर के लिए अवेलेबल हो गया है। ये अपडेट मैंने कर लिया, उसके बाद मैंने यूज किया, उसके बाद मैंने आपको एक फुल रिव्यू देने वाला हूँ। ये अपडेट के साथ आपको क्या फीचर्स नया देखने के लिए मिलेगा, उसके साथ क्या प्रॉब्लम देखने के लिए मिलेगा, ये अपडेट करना चाहिए कि नहीं चाहिए, सब कुछ आपको इस वीडियो के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। वीडियो को अंत तक देखना, एक लाइक देके स्टार्ट कीजिए और अभी के अभी सब्सक्राइब कर दीजिए इस तरह का वीडियो पाने के लिए। तो दोस्तों देखिए, इधर सेटिंग्स का ऑप्शन पर अबाउट का सेक्शन पर आपको जो अपडेट देखने के लिए मिल जाएगा वो होगा MIUI 12.5 3.0। अपडेट का साइज है 524 MB का OTA में। दोस्तों इधर अपडेट के बाद आपको जनवरी मंथ का सिक्योरिटी पैच लेवल देखने के लिए मिल जाता है। अभी फरवरी चल रहा है, आपको जनवरी का सिक्योरिटी पैच लेवल देखने के लिए मिल गया है। बहुत अच्छा थिंग्स है क्योंकि सिक्योरिटी वाइज आपका फोन बिल्कुल अप टू डेट है। और इधर देखिए गूगल का जो प्ले सिक्योरिटी है, मतलब गूगल प्ले स्टोर के लिए जो सिक्योरिटी पैच लेवल होता है उसको भी एक अपडेट मिल गया है। और इधर मैंने अपडेट कर दिया, उसके बाद अप्लाई कर दिया, रिस्टार्ट करना होता है और रिस्टार्ट करने के बाद आपको भी ये अपडेट अप्लाई हो जाएगा। अब अभी के अभी चेक करके देखिए, आपको भी शायद ये वाला अपडेट देखने के लिए मिल गया है। उसका बाद देखिए इधर जो मेन फीचर्स आपको देखने के लिए मिलता है वीडियो टूल बॉक्स। इधर सर्च कीजिए वीडियो टूल बॉक्स बोलकर और वीडियो टूल बॉक्स में आपको MIUI 13 का जो स्लाइड बार का जो ऑप्शन है वो ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। इधर आप कोई भी एप्लीकेशन सिलेक्ट कर सकते हो, जो एप्लीकेशन का ऊपर आप वीडियो टूल बॉक्स अप्लाई करोगे वो इनेबल हो जाएगा। मैंने इधर YouTube को सिलेक्ट किया, आप हर एक एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर सकते हो, उसके बाद आपको वीडियो टूल बॉक्स का एक्सेस इधर देखने के लिए मिल जाएगा। देखिए YouTube के ऊपर हमको एक्सेस देखने के लिए मिल गया है और इधर देखिए लेफ्ट कॉर्नर में आपको स्लाइड ब्लर का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। MIUI 13 का फीचर से आपको पोको M2 Pro पर ये वाला अपडेट के बाद देखने के लिए मिल जाएगा, जो एक पॉजिटिव थिंग्स है। और इधर आप एप्लीकेशन को मूव भी कर सकते हो, नया एप्लीकेशन लगा भी सकते हो। दोस्तों नेक्स्ट जो फीचर्स के बारे में मैं बोल रहा हूँ, कुछ यूजर को आया है, कुछ यूजर को नहीं आया है। हमको नहीं आया है बट फिर भी मैं बोल रहा हूँ आपको शायद ये वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों गैलरी एप्लीकेशन पर कोई भी फोटो को आप सिलेक्ट कीजिए, उसके बाद ऑप्शन सिलेक्ट कीजिए। ऑप्शन का उधर आपको एक ऑप्शन, नया ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, वो है वाटर मार्क बोलकर। इधर कोई भी नाम आप सिलेक्ट कर सकते हो, अपना नाम डाल सकते हो। आपका फोटो पर वो वाला नाम ऑटोमेटिक अप्लाई हो जाएगा हर एक सेक्शन पर वाटर मार्क के हिसाब से। ऑथेंटिसिटी के लिए ये वाला अपडेट किया गया है और इधर आप कोई भी नाम डाल सकते हो। आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके बोलिए आपको ये वाला ऑप्शन शो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। हमको नहीं मिला है, आपको शायद मिला है, और जिसको जिसको मिला है कमेंट सेक्शन पर कमेंट कर दीजिए। नेक्स्ट जो ऑप्शन है इधर स्क्रीनशॉट पार्शियली। जी हाँ दोस्तों, पार्शियली स्क्रीनशॉट के लिए हम लोग वेट कर रहे थे और इधर फाइनली आ गया है। इधर पार्शियली स्क्रीनशॉट बोल के आप सर्च कीजिए सेटिंग्स में और इधर 3 फिंगर को अप्लाई कीजिए और इधर आप कोई भी सेक्शन को आप पार्टिकुलर कोई भी सेक्शन को आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। देखिए इधर मैंने स्क्वायर शेप पर लिया है, इधर आप कोई भी शेप पर ले सकते हो, स्क्वायर शेप भी ले सकते हो, आप सर्कल भी ले सकते हो और कस्टम सेक्शन भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। मतलब कोई भी सेक्शन पर आप स्क्रीनशॉट लोगे तो पार्टिकुलर उस सेक्शन का स्क्रीनशॉट हो जाएगा और इधर से आप सेंड कर सकते हो, सेव कर सकते हो और एडिट भी कर सकते हो। बहुत अच्छा फीचर्स है, हमको सबसे अच्छा फीचर्स ये फीचर्स लगा है। और नेक्स्ट जो फीचर्स के बारे में जो बोल रहा हूं वो वाला फीचर्स भी बहुत अच्छा है। दोस्तों वीडियो को अंत तक देखना। दोस्तों नेक्स्ट जो फीचर्स आपको देखने के लिए मिल रहा है वो है सिक्योरिटी का जो ऐप है। सिक्योरिटी ऐप ओपन करने के बाद बैटरी का सेक्शन पर आपको बैलेंस मोड, परफॉर्मेंस मोड आपको देखने के लिए मिल जाएगा। ये बहुत अच्छा फीचर से पर्टिकुलर परफॉर्मेंस मोड जब आप अप्लाई करोगे गेमर के लिए परफॉर्मेंस अप्लाई हो जाएगा, मतलब फोन बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करेगा और बैटरी भी इधर बहुत यूज होने वाला है। इधर देखिए बैटरी का जो आइकन है, बैटरी का आइकन ब्लू हो गया है। उसके बाद आप जब चेंज करोगे परफॉर्मेंस से बैलेंस मोड में तब अपने आप इधर ग्रीन हो जाएगा और बैटरी का जो आइकन है, बैटरी का आइकन जो नॉर्मल सिचुएशन में था नॉर्मल सिचुएशन पर हो जाएगा। नेक्स्ट जो फीचर्स इधर आपको देखने के लिए मिल रहा है वो है गेम मोड 4.0। गेम मोड 4.0 का एक अपडेट है और इधर आप कोई भी एप्लीकेशन को ले सकते हो गेम मोड 4.0 का अंडर। और जो आपको नहीं देखने के लिए मिल रहा है वो है वॉइस चेंजिंग का फीचर्स। जी हाँ दोस्तों, गेमर के लिए वन ऑफ द बेस्ट फीचर्स है बट इधर आपको नहीं देखने के लिए मिलेगा। बट पोको M2 Pro के लिए शायद MIUI 13 पर देखने के लिए मिल जाए और MIUI 13 पर देखने के लिए नहीं मिले तो कभी भी आपको पोको M2 Pro के लिए वॉइस चेंजिंग का फीचर्स आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। दोस्तों नेक्स्ट जो फीचर्स इधर आपको देखने के लिए मिल रहा है, जो प्रीवियस अपडेट था, प्रीवियस अपडेट पर भी आपको देखने के लिए मिला था ये वाला फीचर्स बहुत यूजर को। और इधर मैं फिर से एक बार बोल रहा हूँ, इधर साउंड का ऑप्शन पर आपको
साउंड का जो असिस्टेंट ऑप्शन है, असिस्टेंट ऑप्शन आप इनेबल कर सकते हो और कोई भी एप्लीकेशन का जो साउंड होता है अलग अलग आप सेट कर सकते हो। और वॉल्यूम अप डाउन का ऑप्शन आप प्रेस करके आप DND मोड को अप्लाई कर सकते हो और रिमाइंडर भी सेट कर सकते हो अलार्म की तरह। और देखिए इधर सिस्टम एप्लीकेशन में बहुत सारा अपडेट आया है, ये अपडेट कर लीजिए और इस अपडेट के साथ आपको सिस्टम एप्लीकेशन पर अच्छा सा स्मूथनेस देखने के लिए मिलेगा। UI के बारे में जो मैं बोल रहा हूँ, UI ठीक ठाक ही है, जो पहले अपडेट था पहली अपडेट की तरह ही आपको स्मूथनेस इधर फील हो रहा है और बैटरी बैकअप पहले जो अपडेट था उसकी तरह ही आपको बैटरी बैकअप देखने के लिए मिल जाएगा। और इधर आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके बोलिए आपको इस अपडेट के साथ कोई भी प्रॉब्लम इधर नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्योंकि बहुत सारा यूजर को प्रॉब्लम हो रहा है, रिस्टार्ट का प्रॉब्लम हो रहा है और अपने आप रिस्टार्ट हो रहा है, फोन साउंड का क्रैकिंग का प्रॉब्लम शो हो रहा है, बूट लूप पर फंस गया है बहुत सारा यूजर का फोन। दोस्तों कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके बोलिए आपका फोन ठीक ठाक है कि नहीं है अपडेट करने के बाद। और जिसको अपडेट मिला है वो भी कमेंट कीजिए और जिसको अपडेट अभी तक नहीं मिला है वो भी कमेंट करिए और बोलिए आपका एक्सपीरियंस क्या है। दोस्तों वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और इस तरह का वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।